तो दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेके आ गया हूँ एक कंपैरिजन वीडियो इस OnePlus Buds वायरलेस जेड का इस बोट रॉकर्स 255 प्रो के साथ में। देखते हैं दोनों में से किसकी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा बेटर देखने के लिए मिलती है। तो अगर आप यहाँ पर इन दोनों ईयरबड में से किसी एक ईयरबड्स को परचेज करने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन के भी बटन को प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन दोनों के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है इसमें प्लास्टिक और रबड़ दोनों ही मटेरियल का यहाँ पर यूज़ किया गया है। नीचे की तरफ हमें यहाँ पर जो है प्लास्टिक दी गई है और ऊपर की तरफ काफ़ी अच्छे रबड़ मटेरियल का यूज़ किया गया है। वहीं अगर मैं आपसे बड्स की बात करूँ तो यहाँ पर भी जो है प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ किया गया है और काफ़ी अच्छी यहाँ पर जो है फिनिशिंग दी गई है। और वहीं अगर मैं इसकी फ्लेक्सिबिलिटी की बात करूँ तो यहाँ पर भी आप जो है ये आपको निराश नहीं करेगा फ्लेक्सिबिलिटी में। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी जो है इसमें फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है OnePlus की तरफ से। और वहीं अगर मैं बात करूं आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की तो यहाँ पर जो है पूरी तरीके से प्लास्टिक का यूज़ किया गया है और यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी भी जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छी दी गई है। ये आप देख सकते हो कि प्लास्टिक होने के बावजूद भी जो है ये कितने ज़्यादा यहाँ पर बैंड हो चुका है। वहीं अगर मैं बड्स की बात करूँ आपसे तो यहाँ पर जो है मेटल फिनिशिंग के साथ में आपको जो है यहाँ पर पीछे बोट की ब्रांडिंग भी दी गई है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर जो है आपको मेटल मिल जाता है। तो ये एक एडवांटेज हो सकती है इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की। तो पर्सनली मुझे जो है यहाँ पर OnePlus का Buds वायरलेस जेड डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के मामले में यहाँ पर काफ़ी बेटर लगा एज कम्पेयर टू बोट रॉकर्स 255 प्रो। बट प्राइस रेंज के हिसाब से अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इसमें भी जो है यहाँ पर डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी दी गई है। और यहाँ पर एक एडवांटेज जो है यहाँ पर मेटल फिनिशिंग के साथ में आता है तो यहाँ पर डैमेज होने के चांसेस जो है यहाँ पर बहुत कम देखने के लिए मिलेंगे। तो अब बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों की बैटरी बैकअप की। तो OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है इसमें आपको 20 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाता है फुल चार्ज करने के बाद में। और वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे 10 मिनट्स की तो 10 घंटे तक आप इसमें जो है बड़े आराम से म्यूजिक्स को सुन सकते हो 10 मिनट्स चार्ज करने के बाद में। तो काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप यहाँ पर आपको जो है OnePlus के Buds वायरलेस जेड में दिया गया है। तो बैटरी बैकअप के मामले में जो है OnePlus का Buds वायरलेस जेड आपको यहाँ पर निराश नहीं करेगा। और वहीं अगर मैं बात करूं आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की तो इसमें आपको फुल चार्ज करने के बाद में ये आपको 6 घंटे तक का यहाँ पर बैटरी बैकअप प्रोवाइड कराएगा। और वहीं अगर आप इसको 20 मिनट तक चार्ज करते हो तो इसमें आपको जो है 4 घंटे तक आप इसमें बड़े आराम से म्यूजिक्स को सुन सकते हो। तो यहाँ पर जो है थोड़ा कम यहाँ पर बैटरी बैकअप हमें देखने के लिए मिलता है इस बोट रॉकर्स 255 प्रो में। तो यहाँ पर जो क्लियरली विनर है बैटरी के मामले में वो है OnePlus का Buds वायरलेस जेड। वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे दोनों की चार्जिंग पोर्ट की तो OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है इसमें Type-C पोर्ट दिया गया है चार्जिंग के लिए। और वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे बोट रॉकर्स 255 प्रो की तो इसमें चार्जिंग के लिए USB Type-B पोर्ट दिया गया है। तो यहाँ पर आजकल Type-C का ज़माना है तो एक और एडवांटेज यहाँ पर OnePlus के Buds वायरलेस जेड में देखने के लिए मिल जाती है। और दोनों ही यहाँ पर जो है फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करते हैं। OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और वहीं बोट रॉकर्स 255 प्रो में फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि दोनों में हमें जो है फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है। बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों की कनेक्टिविटी और IP रेटिंग की। तो OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है ये आता है Bluetooth 5.0 के साथ में और यहाँ पर आपको जो है वाटरप्रूफ का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। तो ये आता है IP5 रेटिंग के साथ में। तो Bluetooth 5.0 और IP5 रेटिंग आपको यहाँ पर दी गई है। वहीं अगर मैं बोट रॉकर्स 255 प्रो की बात करूँ तो इसमें भी आपको जो है Bluetooth 5.0 और यहाँ पर स्वेट प्रूफ और वाटर रेजिस्टेंट दोनों ही है। तो ये भी जो है IP5 रेटिंग के साथ में आता है। तो यहाँ पर दोनों में ही जो है यहाँ पर दोनों जो फीचर्स हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। वहीं OnePlus का जो Buds वायरलेस जेड है ये सपोर्ट करता है क्विक स्विच को। तो अगर आपने यहाँ पर OnePlus के Buds वायरलेस जेड से किसी दूसरे डिवाइस को यहाँ पर पेयर किया हुआ है तो यहाँ पर आपको जो है सिर्फ इस बटन को 2 बार प्रेस करना है तो आप यहाँ पर जो है आसानी से दूसरे डिवाइस पर स्विच कर जाओगे। और वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की तो ये बोट रॉकर्स जो है 2 डिवाइस एक साथ में यहाँ पर कनेक्ट कर सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि इसमें जो है एट ए टाइम 2 डिवाइस हम यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक एडवांटेज यहाँ पर बोट रॉकर्स 255 प्रो में हमें देखने के लिए मिल जाती है। अब बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों की मैग्नेटिक कंट्रोल की। तो OnePlus का Buds वायरलेस जेड मैग्नेटिक कंट्रोल की मदद से यहाँ पर ऑन या ऑफ कर सकते हैं हम इसको। अगर मैं इन दोनों बुलेट्स को अलग कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये OnePlus का Buds वायरलेस जेड ऑन हो चुका है और मैं अगर इन दोनों को आपस में यहाँ पर चिपका देता हूँ तो ये जो है दोबारा से ऑफ हो जाएगा।
तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स हमें यहाँ पर मिल जाता है इसके मैग्नेटिक कंट्रोल में। वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की, तो यहाँ पर सिर्फ हमें जो है यहाँ पर मैग्नेटिक लॉक दिया गया है, बाकी इसका और कोई फीचर्स हमें यहाँ पर नहीं मिलता। और यहाँ पर जो है ऑन ऑफ के लिए यहाँ पर हमें यहाँ पर ये की दी गई है, बीच वाले बटन से हम यहाँ पर ऑन ऑफ या फिर कॉल्स वगैरह को अटेंड या डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस मैग्नेटिक कंट्रोल का हमें यहाँ पर जो है बस सिर्फ यहाँ पर हम जो है इसको लॉक कर सकते हैं, बाकी हमें जो है यहाँ पर कोई भी बेनिफिट इसमें नहीं मिलता। अब बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों के लो लेटेंसी मोड की। तो वन प्लस का बुलेट्स वायरलेस जेड ये सपोर्ट करता है लो लेटेंसी मोड को, बट यहाँ पर लो लेटेंसी मोड जो है ओनली सिर्फ वन प्लस के डिवाइस में ही सपोर्ट करता है। वन प्लस के जितने भी 5 सीरीज के जो ऊपर के डिवाइस हैं, लो लेटेंसी मोड जो है आपको उसी में यहाँ पर सपोर्ट करेगा। बट वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की, तो इसमें हमें जो है कोई भी लो लेटेंसी मोड का फीचर्स देखने के लिए नहीं मिलता। तो यहाँ पर दोनों ही डिवाइस, दोनों ही जो ईयरबड्स हैं, हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है सेम कंडीशन में, अगर आपके पास में वन प्लस का कोई भी स्मार्टफोन नहीं है तो यहाँ पर जो है दोनों में से कोई भी यहाँ पर जो है लो लेटेंसी मोड को सपोर्ट नहीं करेगा। अब बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों के सबसे मेन फीचर्स की, जो कि है इनका साउंड क्वालिटी। तो वन प्लस का बुलेट्स वायरलेस जेड मैं जो है काफी दिनों से यूज कर रहा हूँ, और मैं इस बोट रॉकर्स 255 प्रो को यहाँ पर 3-4 दिन से यूज कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोनों के जो ड्राइवर्स हैं, ये वन प्लस का बुलेट्स वायरलेस जेड में 9.2 mm के ड्राइवर्स दिए गए हैं, वहीं ये जो बोट रॉकर्स 255 प्रो है इसमें 10 mm के यहाँ पर ड्राइवर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी है दोनों में ही यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छी दी गई है। और वहीं अगर मैं बात करूँ ट्रेवल्स वगैरह की, और जो यहाँ पर जो लाउडनेस वगैरह है वो भी यहाँ पर जो है दोनों में काफ़ी अच्छी दी गई है आपको। और वहीं अगर मैं बेस की बात करूँ तो आपको यहाँ पर बेस जो है इस वन प्लस के बुलेट्स वायरलेस जेड में नॉर्मल सा बेस यहाँ पर मिल जाता है, क्योंकि छोटे ड्राइवर्स हैं तो यहाँ पर जो बेस वगैरह है वो आपको यहाँ पर थोड़ा सा कम सुनने को मिलेगा। वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे इस बोट रॉकर्स 255 प्रो की, तो यहाँ पर मैंने जितना भी अभी तक इसमें म्यूजिक को प्ले किया है, तो यहाँ पर जो बेस वगैरह मुझे को सुनने को मिला वो यहाँ पर जो है काफ़ी बेटर मिला इस वन प्लस के बुलेट्स वायरलेस जेड से। बाकी दोनों की जो ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी है वो यहाँ पर दोनों की काफ़ी अच्छी है, बट बेस वगैरह के मामले में जो है मुझे यहाँ पर बोट रॉकर्स 255 प्रो यहाँ पर ज़्यादा बेटर लगा एज कम्पेयर टू वन प्लस बुलेट्स वायरलेस जेड, क्योंकि जो बड़े ड्राइवर्स दिए गए हैं तो बेस वगैरह वो इसलिए जो है हमें यहाँ पर जो है बोट के रॉकर्स 255 प्रो में देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जितने बड़े ड्राइवर्स होंगे उतना ही हमें यहाँ पर जो है बेस सुनने को मिलेगा। बट यहाँ पर नो डाउट कि जो वन प्लस का जो बुलेट्स वायरलेस जेड है उसमें जो साउंड क्वालिटी है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी दी गई है। अब बात करते हैं यहाँ पर लास्ट इन दोनों की प्राइस की। तो वन प्लस का बुलेट्स वायरलेस जेड इसकी प्राइस है 2000 रुपये, और वहीं बोट रॉकर्स 255 प्रो की जो प्राइस है वो है 1599 रुपये। तो यहाँ पर 1599 रुपये में आपको जो है इतने सारे फीचर्स यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें क्वालकॉम चिपसेट का यूज होना और सीवीसी नॉइज कैंसिलेशन का भी आपको यहाँ पर सपोर्ट मिल जाता है। A2DP यहाँ पर ऑडियो टेक्नोलॉजी आपको मिल जाती है, 2 डिवाइस के साथ हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। मैग्नेटिक लॉक, 10 mm डायनेमिक ड्राइवर और 6 घंटे तक का यहाँ पर म्यूजिक प्लेबैक आपको मिल जाता है। और वहीं अगर मैं बात करूँ आपसे वन प्लस के बुलेट्स वायरलेस जेड की, तो इसमें आपको जो है वाट चार्जिंग, लॉन्ग बैटरी लाइफ, मैग्नेटिक कंट्रोल, वाटरप्रूफ, क्विक स्विच और लो लेटेंसी मोड, तो ये सारे आपको फीचर्स यहाँ पर इस वन प्लस के बुलेट्स वायरलेस जेड में आपको मिल जाते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं आपसे इन दोनों के फाइनल कंक्लूजन की, तो यहाँ पर नो डाउट वन प्लस का जो बुलेट्स वायरलेस जेड है ये काफ़ी बेटर परफॉर्म करता है इस बोट रॉकर्स 255 प्रो से। वहीं अगर मैं बेस की बात करूं तो बेस आपको जो है इस बोट रॉकर्स 255 प्रो में काफ़ी बेटर सुनने को मिलता है एज कम्पेयर टू इस वन प्लस बुलेट्स वायरलेस जेड। तो यहाँ पर अगर बेस वगैरह को आप यहाँ पर ज़्यादा प्रेफर करते हो तो मैं यहाँ पर आपके लिए ये बोट रॉकर्स 255 प्रो को सजेस्ट करूँगा। वहीं अगर हम यहाँ पर इन दोनों की प्राइस को कंसीडर करते हैं तो दोनों की प्राइस में हमें जो है 400 रुपीज़ का डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है इसमें। तो यहाँ पर अगर आपका बजट 1500-1600 रुपये के आसपास है तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगा इस बोट रॉकर्स 255 प्रो को। और वहीं अगर आपका बजट है 2000 रुपये के आसपास में, तो यहाँ पर नो डाउट आपको जो है ये वन प्लस का बुलेट्स वायरलेस जेड काफ़ी बेटर ऑप्शन हो सकता है। बट अगर आप यहाँ पर चाइनीज प्रोडक्ट्स को अभी यहाँ पर परचेज करना पसंद नहीं कर रहे हो तो मैं यहाँ पर आपके लिए जो है इस बोट रॉकर्स को यहाँ पर सजेस्ट करूँगा, क्योंकि ये एक इंडियन प्रोडक्ट है, तो यहाँ पर ये एक बेस्ट ऑप्शन होता है आप सभी के लिए। तो आई होप कि दोस्तों आप सभी को यहाँ पर अब क्लियर हो गया होगा कि आपके लिए यहाँ पर इन दोनों में से कौन सा ईयरबड्स यहाँ पर बेस्ट हो सकता है। तो दोस्तों बस आज के फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हम दोस्तों किसी एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।